Namaskar Devi और सज्जनों, मैं युक्ता रक्षित। आई एम वर्किंग एज एन एक्टर एंड डाइटिशियन। एस्थमा एक ऐसी बीमारी है जिसमें सांस लेने में कठिनाई होती है, श्वास नाली संकुचित हो जाती है, छाती में भारीपन महसूस होता है। एस्थमा के कुछ प्रकार होते हैं, जैसे कि पेरिनियल एस्थमा, एलर्जिटिक एस्थमा, नॉन एलर्जिटिक एस्थमा, सीजनल एस्थमा, गर्भावस्था में एस्थमा। अगर गर्भावस्था में आपको सांस लेने में तकलीफ हुई हो तो आप डॉक्टर की सलाह लीजिए, क्योंकि गर्भावस्था में कभी कभार एस्थमा हो सकता है और इसके कारण एक्लेम्सिया भी हो सकता है। एक्लेम्सिया एक ऐसी स्थिति है जिसमें बच्चा या तो माँ या तो दोनों की जान जा सकती है। गर्भावस्था में प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन की वृद्धि के कारण एस्थमा होता है। अगर गर्भावस्था में आपको सांस लेने में तकलीफ हुई हो और इसके कारण मिसकैरेज हुआ तो आप प्रेग्नेंट होने से पहले ही डॉक्टर की सलाह लीजिए, क्योंकि ये बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। माँ के लिए, बच्चे के लिए भी अपरिपक्व प्रसूति भी हो सकती है। एस्थमा का जो फर्स्ट स्टेज है, उस स्टेज में आप कुछ घरेलू उपचार ले सकते हैं, जैसे कि सौंठ, जीरा, भुनी हुई हींग, उसके साथ आप तुलसी पत्ते को अच्छा से पीस लीजिए और उसके बाद आप पानी से उबालिए। उसके बाद आप गुनगुने गर्म पानी पी सकते हैं। अगर आपको बार बार एस्थमा का दौरा पड़ रहा है तो आप हनी के साथ हल्दी को मिला के चाटिए। ये आप दिन में 2 से 3 बार कर सकते हैं। विटामिन सी एस्थमा के लिए बहुत लाभकारी साबित हो चुके हैं, तो इसीलिए आप विटामिन सी युक्त खाद्य पदार्थ जैसे कि आप नींबू, संतरा, स्ट्रॉबेरी, पपाया एवरीडे खाने में इस्तेमाल कीजिए। अगर आपको एस्थमा है तो आप मेथी के कढ़े के साथ 1 चम्मच अदरक का रस और स्वाद अनुसार आप हनी मिला के पानी में एक साथ मिश्रण तैयार करके आप पी सकते हैं। आप एवरीडे रात को 1 चम्मच मेथी 1 गिलास पानी में उबाल लीजिए। तब तक उबालिए जब तक पानी 1/3 ना हो जाए। उसके बाद पानी को गुनगुना गर्म पी लीजिए। हेल्दी रहिए, फिट रहिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और आप ऐसे कोई उपचार किए हैं तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में जाके लिखिए। थैंक यू। जय हिंद।